बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, आज मैं आपको चिकन कढ़ाई बताऊंगी बनाना। 2 किलो चिकन है, 1 प्याली दही है, ये प्याज का पेस्ट है, इसमें 1 टेबल स्पून लहसुन और 1 टेबल स्पून अदरक का पेस्ट भी मिला दिया है मैंने। ये 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर, 2 टेबल स्पून चिली है ये, और ये क्रश चिली 1 टेबल स्पून है। ये 2 टेबल स्पून ग्रीन चिली है, ये भी मैंने पीस ली है। ये 1 टेबल स्पून मस्टर्ड पाउडर है, और 1 टीस्पून हल्दी और 2 टेबल स्पून नमक है। ये 1 टीस्पून अदरक का पाउडर, 1 टीस्पून लहसुन का पाउडर और 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर है। ये 8 टमाटर है जो मैंने पीस लिए हैं। ये 8 चिली है ग्रीन, इसे मैंने लंबी काटी है, और ये हरा धनिया की आधा गड्डी है जो मैंने काटी है। अब चलिए इसे बनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हमने 1 कटोरी ऑयल ले लिया है, कुकिंग ऑयल, थोड़ा सा गरम कर लें। डाल दें। गोश्त डालने के बाद फिर हम भूनेंगे गोश्त को। सा पिंक कलर आ जाएगा इन चीज़ों में, फिर हम इसमें बाकी के मसाले डालेंगे। दही डाल दें। दही डालने के बाद ये सब मसाले डाल देंगे हम इसमें। ये सब मसाले मिला दें। एक गरम मसाला रहने दें। गरम मसाला पहले डालने से हंडिया काली हो जाती है, यानी कलर थोड़ा सा ब्लैक हो जाता है उसका। बाकी सब मसाले मिला दें। और अब इसे इस तरह फेंट लें, किसी भी चीज़ से फेंट लें, चम्मच से फेंट लें। अगर ये इस तरह का है आपके पास तो इससे फेंटें। अच्छी तरह से इसे फेंटना है हमें। जब हमारा चिकन थोड़ा सा भून जाएगा, फिर हम ये मसाले डाल के भूनेंगे, और ये टमाटर भी डालेंगे उसके अंदर। चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, ये अच्छी तरह भून गई है। तो जो मैंने प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट बनाया था ना, उसमें मैंने 1 टेबल स्पून सफ़ेद ज़ीरा भी पीसा था साथ में। मैंने आपको सॉस में बताया था, चले अब बता दिया। अब हम इसमें क्या करेंगे, अब हम इसमें वो जो हमने अपना दही का पेस्ट तैयार कर था, सब मसाले डालकर अब हम वो डाल देंगे इसमें। डाल दिया हमने। ये हमने
तेल भी डाल दिया। अब हम इसे भूनेंगे। मिक्स करके सबको ढक्कन लगाकर अब ये थोड़ी सी देर पकेगा। कोई 10-15 मिनट लगेंगे बस। फिर आगे बताते हैं। ढक्कन ढक दें अब इसमें। अब इसे पकने दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये देखें, अभी थोड़ी कसर बाकी है। तो अभी हम ऐसा करते हैं, इसमें हरी मिर्चें डाल, हरी मिर्चें डाल दें। हरा धनिया बाद में डालेंगे। लंबी शेप में काटी थी मैंने। हम इसे कुछ देर और पकाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें कैसा ऑयल छोड़ दिया है। पक गई चिकन कढ़ाई हमारी, तैयार हो गई है। और ये देखें इसमें ऑयल भी कितना छोड़ दिया है। अब हम इसमें ये गरम मसाला डालेंगे। और ये हमारा लेमन जूस है, जो हमने एक लेमन का जूस निकाल लिया। और थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं, बाकी ऊपर डिश में डालेंगे। तो अब हम इसे डिश में निकालते हैं। ये देखें हमारी चिकन कढ़ाई तैयार हो गई है। हमने ऊपर से काट के कच्ची अदरक और हरा धनिया गार्निश कर दिया। आपको हमारी डिश पसंद आई है तो आप इसे सब्सक्राइब करें, बेल को प्रेस करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।